सुंदरी चिड़िया वहाँ से चली जाती है। रास्ते में चुंदरी को चिड़िया और कबूतरी बैठे दिखते हैं। सुंदरी उनके पास जाती है। सुंदरी, अब कैसा है शिशु? वो पहले की तरह ही बीमार है। मैं तोते के पास गई थी, मगर तोते ने कहा है उसे दवा की नहीं बल्कि एक्सरसाइज की जरूरत है। मगर शिशु कहाँ एक्सरसाइज करने वाला।